जब कहती है दुनिया बस अब हार मान जा। जब कहती है दुनिया बस अब हार मान जा। उम्मीद पुकारती है बस एक बार और सही। नमस्कार माय डियर स्टूडेंट, आप सभी का आपके अपने चैनल आस्था एकेडमी द पाथ ऑफ सक्सेस में बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमारे चैनल आस्था एकेडमी द पाथ ऑफ सक्सेस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच कीजिए और वीडियो के अंत में पूछे गए प्रत्येक क्वेश्चन का आप कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिख करके भेजें। आज हम केमिस्ट्री के पार्ट 3 क्वेश्चन की चर्चा करेंगे और पिछले वीडियो में मैंने एक प्रश्न आपसे किया था कि प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग की जाने वाली वस्तु क्या है, तो वहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट था। तो प्रतिदीप्त नली या फ्लोरोसेंट लैंप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है, मैंने आपसे ये पूछा था। तो उसमें जो ऑप्शन सही था वो सी ऑप्शन में पारा वाष्प तथा आर्गन है। पारा वाष्प प्लस आर्गन गैस का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन को, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछे भी गया है। तो चलते हैं आज की इस वीडियो में केमिस्ट्री के पार्ट 3 क्वेश्चन के पहले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। क्वेश्चन आपके सामने फ्लैश हो रहा है कि शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है। देखिए, स्वर्ण की शुद्धता जो है वो डिग्री अथवा कैरेट में मापा जाता है। तो स्वर्ण की शुद्धता डिग्री अथवा कैरेट में मापी जाती है और शुद्ध स्वर्ण जो है 1000 डिग्री अथवा 24 कैरेट का होता है। क्योंकि यह बहुत ही मुलायम होता है इसलिए इसका उपयोग आभूषण बनाने के लिए नहीं किया जाता है। तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी है 24। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अति मुलायम खनिज टाल्क स्टोन या सोप स्टोन मुख्यतः क्या है। तो यहाँ पर देखिएगा, अति मुलायम खनिज टाल्क या सोप स्टोन मुख्यतः मैग्नीशियम सिलिकेट होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट है, मैग्नीशियम सिलिकेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चूना पत्थर का रासायनिक नाम है। देखिए, चूना पत्थर एक अवसादी चट्टान है जिसमें अधिकांश मात्रा कैल्शियम कार्बोनेट या CaCO3 की होती है। तो चूना पत्थर एक अवसादी चट्टान है, ये भी याद रखेंगे, और साथ में ये कैल्शियम कार्बोनेट इसका रासायनिक नाम होता है। तो ए ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लास्टर ऑफ पेरिस रासायनिक रूप से क्या होता है। देखिए, अर्ध जल योजित कैल्शियम सल्फेट को सामान्यतः प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। यह एक सफ़ेद चूर्ण होता है। इसका उपयोग शल्य क्रिया में पट्टियों के रूप में होता है। इससे मूर्तियां तथा मूर्तियों के सांचे भी बनाए जाते हैं और इसका रासायनिक सूत्र CaSO4 × ½ H2O होता है। तो याद रखेंगे CaSO4 ½ H2O। तो यहाँ पर राइट आंसर जो होगा वो कैल्शियम सल्फेट होगा, ए ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट होगा, CaSO4 × ½ H2O। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर, कलाकार एवं मूर्तिकार कैल्शियम सल्फेट का उपयोग करते हैं जिसका लोकप्रिय नाम क्या होता है। तो याद रखेंगे यहाँ पर प्लास्टर ऑफ पेरिस, डी ऑप्शन आपका राइट है। देखिए, एक ही क्वेश्चन को काफ़ी तरीके से पूछा गया है प्लास्टर ऑफ पेरिस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोनाजाइट किसका अयस्क होता है। देखिए, मोनाजाइट थोरियम का अयस्क होता है और मोनाजाइट थोरियम लैंथेनम और सीरियम का मिश्रण होता है। सीरियम, तो मोनाजाइट थोरियम, लैंथेनम और सीरियम का मिश्रण है और भारत में यह केरल तट पर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन है, थोरियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइका है
माइका या हम इसे कह सकते हैं अभ्रक की बात कर रहे हैं, माइका या अभ्रक। और वैसे भी आपको मालूम है कि भारत पूरी दुनिया में अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो अभ्रक या माइका एक महत्वपूर्ण गैर धातुईय खनिज है। यह ऊष्मा तथा विद्युत दोनों का कुचालक होता है। कुचालक का मतलब इसमें ना तो ऊष्मा प्रवाहित होती है और ना ही विद्युत प्रवाहित होता है। इसका उपयोग मुख्यतः विद्युत उद्योगों में किया जाता है, किसके, क्योंकि इसमें विद्युत रोधन क्षमता अधिक होती है और यह उच्च वोल्टेज को भी सह सकता है तथा इसमें ऊर्जा क्षय भी कम होता है। तो ऊष्मा तथा विद्युत दोनों का कुचालक होता है अभ्रक। बी ऑप्शन आपका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल में प्रयुक्त होता है? तो जो आपका विद्युत उद्योग है उसमें कच्चे माल के रूप में या रॉ मटेरियल के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित द्रवों में कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो धातुएं ऊष्मा की अच्छी चालक होती हैं और धातुएं अधिकांशतः ठोस होती हैं, परंतु पारा एक ऐसी धातु है जो साधारण ताप पर द्रव अवस्था में विद्यमान रहती है। पारा द्रव अवस्था में धातु होने के कारण ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है। तो आपका ए ऑप्शन यहाँ पर राइट होगा, पारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे, निम्न धातुओं में से कौन सामान्य ताप पर द्रव है? तो यहाँ पर भी आपका राइट आंसर होगा पारा, बी ऑप्शन राइट होगा। निम्न धातुओं में से कौन सा सामान्य ताप पर द्रव होता है? तो पारा एक ऐसी धातु होती है जो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में होती है। नेक्स्ट है कि पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेषता है, ऑप्शन है उच्च घनत्व, उच्च द्रवता, उच्च संचालन शक्ति और डी ऑप्शन है उच्च विशिष्ट ऊष्मा। देखिए, पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसके ऊष्मीय प्रसार की दर उच्च होती है। अतः जब इसे तापमापी यंत्रों में प्रयोग किया जाता है तब यह तापमान में होने वाले अल्प से अल्प परिवर्तनों को भी दर्ज कर लेता है और इसका क्वथनांक भी उच्च होता है और यह लगभग 356.6 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, जिसके कारण यह उच्च तापमानों को मापने हेतु उपयुक्त होता है। और तापमापी में पारे के प्रयोग के मुख्य कारण निम्न हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। यह एक अपारदर्शी चमकदार है, यह अपारदर्शी चमकदार है, अतः अंकित ताप के पठन में सुविधा होती है। इसकी ऊष्मीय चालकता उच्च होती है, अतः शीघ्र ही ताप को अंकित करता है। और एक मेन विशेषता है कि पारा कांच पर नहीं चिपकता तथा अधिक वाष्पशील नहीं है, अतः ताप को शुद्धता से अंकित कर लेता है। तो देखिए, पारे का साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी उच्च संचालन शक्ति होती है। तो सी ऑप्शन आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती जब भाप गुजरती है ऊपर से। देखिए, जब भाप एल्यूमिनियम के ऊपर से गुजरती है तो कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट होगा, एल्यूमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह है, देखिए, हेमेटाइट से लोहा प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट होगा, हेमेटाइट। तो हेमेटाइट का एक अयस्क है, लोहा का एक अयस्क है हेमेटाइट, और मोनाजाइट से थोरियम प्राप्त किया जाता है। और वहीं पर पिच ब्लेंड की बात किया जाए तो पिच ब्लेंड से यूरेनियम प्राप्त किया जाता है। याद रखिएगा, यूरेनियम का एक अयस्क होता है पिच ब्लेंड, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस पदार्थ की विद्युत चालकता सर्वाधिक है? देखिए, चांदी की विद्युत चालकता सर्वाधिक होती है। तो चांदी ऊष्मा तथा विद्युत की सर्वोत्तम संचालक होती है, लेकिन साधारणतया इसके तुरंत बाद अगर हम देखें तो एल्यूमिनियम होता है। तो चांदी और उसके बाद एल्यूमिनियम। तो चांदी में विद्युत तथा ऊष्मा सर्वाधिक तेज प्रवाहित होती है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपका चांदी होगा, बी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका,
एल्यूमिनियम बनाने के लिए कौन से मुख्य खनिज का प्रयोग होता है? हेमेटाइट, लिग्नाइट, बॉक्साइट, मैग्नेटाइट। तो डियर स्टूडेंट, आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर भेजें और पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप इस वीडियो के साथ बने रहें और बढ़िया से अपने तैयारी को और अच्छे से रूप दे सकें। और तब तक के लिए जय हिंद।